शुई और मुई चिड़िया की लड़ाई। दोस्तों, एक शुई और मुई चिड़िया अपने रहने के लिए एक पेड़ की तलाश कर रही होती हैं। दोनों की आपस में बनती नहीं थी। तलाश करते करते उन दोनों को एक पेड़ दिखाई देता है, लेकिन उस पेड़ पे पहले ही बहुत पंछी रहते थे और उन दोनों में से एक ही चिड़िया अपना घर बना सकती थी। दोनों आपस में लड़ने लग जाती हैं। उनकी लड़ाई के दौरान एक कौवा आता है और वहाँ अपना घोंसला बना लेता है और दोनों चिड़िया ऐसे ही रह जाती हैं और नए घर की तलाश में निकल जाती हैं।